एक वसीम मुर्तद नामना व्यक्ति द्वारा अपना पैगंबर हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने विरुमा एक पुस्तक लिखी छे अने तेमा तेने केमना अपमानजनक शब्दो जे लिख्या छे एना विरोध प्रदर्शन माटे અને એનો એતેજાજ કરવા માટે અહીંયા ભાવનગર કોજા સીએસએસની જમાત દ્વારા એક વિરોધ પ્રદર્શનનું આયોજન કરવામાં આવ્યું છે. આપ સૌ જાણો છો એ રીતે આ વસીમ મુર્તદે અગાઉ મદ્રેસાની વિરુદ્ધમાં પણ વાંધાજનક બયાન આપ્યું હતું. ત્યારબાદ તેણે કુરાને શરીફની અંદર અમુક આયતો જે છે એ કાઢી નાખવા માટે સુપ્રીમ કોર્ટની અંદર એક પિટિશન ફાઇલ કરી હતી અને પિટિશન પણ સુપ્રીમ કોર્ટે તેની રદ કરી દીધી છે. ત્યારબાદ તેણે ઇસ્લામના મહાન પૈગંબરની વિરુદ્ધમાં એક પુસ્તક લખ્યું છે અને એમની વિશે વાંધાજનક ટિપ્પણીઓ કરી છે. એ વાંધાજનક ટિપ્પણીઓની વિરુદ્ધમાં અહીંયા આપણે આપણો જે વિરોધ પ્રદર્શનનો કાર્યક્રમ રાખેલો છે આ કાર્યક્રમની અંદર ભાવનગરની મુસ્લિમ સમાજના વિવિધ આગેવાનો ઉપસ્થિત રહેવાના છે અને ત્યારબાદ આપણો આ જે વિરોધ પ્રદર્શન છે એનો આપણે વિધિવત આપણે પ્રોગ્રામ શરૂ કરી છીએ. હવે સૌપ્રથમ આપણે આજનો વિરોધ કાર્યક્રમની શરૂઆત કુરાને શરીફની તિલાવતથી કરશું તો હું જનાબ મહેંદીભાઈ હુસૈનને વિનંતી કરીશ કે તેઓ આવી અને કુરાને શરીફની તિલાવતથી આજનો આ વિરોધ પ્રદર્શનનો કાર્યક્રમ શરૂ કર્યો. لا يوم
પ્રેસિડેન્ટ મુખ્તાર ભાઈ તથા વાઇસ પ્રેસિડેન્ટ જાવેદભાઈ શ્રોફ એમની સાથે વાત થઈ
ઇન્ડિયા લેવલે આપણે જ્યારે કોઈ કામ કરવું હોય તો ઇન્ડિયા ફેડરેશન આપણે રાખવા પડે એટલે ઇન્ડિયા ફેડરેશન દિલ્હી અને લખનૌ કારણ કે આ જે ઇન્સિડન્ટ બન્યો છે એ લખનૌમાં બન્યો છે એટલે લખનૌ પણ જવું પડતું જાશું એવી મને એક લોકોએ ખાતરી આપી છે અને ઇન્શાલ્લાહ આપણે જ્યાં સુધી આ મુદ્દતને સજા ન થાય એને ધરપકડ ન થાય ત્યાં સુધી આપણે ચૂપ બેસવાનું રહેતું નથી તમારે જો કરવાનું હોય તો ફક્ત બે વાત કરજો એક તો એ મજૂર ઉપર હંમેશા લાનત અને મુર્દાબાદ કહેતા રહેજો અને બીજી એક એવી દિવાલ દુવા વિનંતી કરજો કે જે જે લોકો આ કામ આગળ વધારી રહ્યા છે જે લોકો સજા આપવા માટે પ્રયત્નો કરી રહ્યા છે એને આપણને અલ્લાહ એને કામયાબી આપે વસીમ મુર્દાબાદ ઉપર આપશે તો ચોક્કસ આપણો સમાજ આનો વિરોધ કરી અને એના પરિણામ સુધી ગયો છે એ આપણો ઇતિહાસ પણ આપણે જાણીએ છીએ હવે આપ સમક્ષ આપણી જમાતના પેજ નંબર અલાસ ટેલિકોશન રિઝ્યુ સાહેબ આજનો આ વિરોધ પ્રદર્શનમાં પોતાનો સુર અને પોતાનો મંતવ્ય આપશે અલાસ ટેલિકોશન રિઝ્યુ સાહેબ توہین کی ہے اسی کے اوپر صلوات سے ہم اپنی بات شروع کرتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسولہ الکریم وآلہ الطیبین الطاہرین المعصومین المسلولین اما بعد فقد قال اللہ الحکیم فی القرآن الکریم بسم اللہ الرحمن الرحیم وسیعلم الذین ظلموا ایّ منقلب ینقلبون قریب ظالموں کو معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس طرح پلٹائے جائیں گے اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا کہ جو کتاب عدالت کا درس دیتی ہے انصاف کی بات کرتی ہے ظلم کو پسند نہیں کرتی ہے جس میں پروردگار عالم فرما رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو ذرہ برابر ظلم پسند نہیں ہے اور اسی اللہ کی کتاب کے اوپر یہ آئے اور اعتراض کرے اس سے بڑا ظلم کیا ہوگا جو پیغمبر حق کی مرتبت زمانے میں عدل و انصاف پھیلانے کے لیے آئے تھے جو پیغمبر حق کی مرتبت جن کی صداقت اور جن کی ایمانداری کا کلمہ مکے والوں نے اس وقت پڑھا تھا کہ جب پیغمبر کا کلمہ انہوں نے نہیں پڑھا تھا اس وقت انہوں نے کہا تھا کہ یہ صادق ہے یہ امین ہے
जिसकी सदाकत जिसकी ईमानदारी का लोहा सब ने माना हो, पूरा इतिहास गवाह है, पूरी तारीख गवाह है। और मैं सिर्फ मुसलमानों की बात नहीं करता हूँ, इस पैगंबर खती मरतबत के सीरत और पैगंबर खती मरतबत के अखलाक और किरदार के सिलसिले में हमारे हिंदू भाइयों ने भी किताबें लिखी हैं, ईसाइयों ने भी किताबें लिखी हैं, खुद बाकी दूसरे मजाहिब के अफराद ने भी किताबें लिखी हैं, और ये किताबें बाकायदा मौजूद हैं, इनको देखा जा सकता है, पढ़ा जा सकता है। आज तो बहुत आसान है, नेट की दुनिया के ऊपर जाके ये सारी चीज़ें हासिल की जा सकती हैं कि वो पैगंबर खती मरतबत कि जिनका अखलाक और जिनका किरदार इतना बुलंद हो कि जहाँ परवरदिगार आलम इरशाद फरमा इन्ना काला आला खुल्किन अजीम, ए मेरे हबीब हमने आपको अखलाक के अजीम दर्जे को परफाइज किया है, लगत काना लकुम फी रसूलिल्लाह उस्वतुन हसना, तुम्हारे लिए पैगंबर बेहतरीन नमूना है और बेहतरीन उस्वा है, उसी पैगंबर खती मरतबत उसी पैगंबर रहमत के ऊपर आए, और ये नाहंजार और ये मलऊन आने के बाद ऐसे अल्फाज और ऐसे शब्द इस्तेमाल करे कि जो जिनको सुन के वाकई कोई भी मुसलमान तो मुसलमान कोई भी गैरतमंद इंसान भी बर्दाश्त नहीं कर पाएगा। मुस्लिम मर्दों पर कोई भी गैरतमंद इंसान बर्दाश्त नहीं कर पाएगा उस जो अल्फाज और जो शब्द उसने अपनी जबान से निकाले हैं। ये जो आज यहाँ पर हम जुमे के बाद जमा हुए हैं, हमारे जुमे के बाद यहाँ पर बाहर मस्जिद के बाहर जमा होने का मकसद ही यही है, और इन मीडिया के अफराद के जरिए से मैं ये बात अपनी हुकूमत तक पहुंचाना चाहता हूँ, और अपने शहर के और मुल्क के दूसरे मजाहिब के अफराद तक पहुंचाना चाहता हूँ। इस्लाम प्यार का मजहब है, इस्लाम अखलाक का मजहब है, इस्लाम मोहब्बत का मजहब है। हर दीन में हर मजहब में हर समाज में अच्छे और बुरे लोग होते हैं, कोई धर्म आपको ऐसा नहीं मिलेगा, कोई मजहब ऐसा नहीं मिलेगा, कोई समाज ऐसा नहीं मिलेगा कि जहां सब अच्छे हो और कोई खराब ना हो, या अगर कोई एक खराब है तो उसकी बुनियाद के ऊपर पूरे मजहब के ऊपर सवाल या निशान लगा देना, पूरे दीन के ऊपर सवाल खड़ा कर देना, पूरे मजहब को आतंकवाद से छोड़ देना, ये कहां का इंसाफ है। लिहाजा पैगंबर खती मर्द मैं आज यहां के ऊपर पैगंबर खती मर्दबत के दिफा में, कुरान मजीद के दिफा में, दीन इस्लाम और कुरान के दिफा में, इन तमाम अफराद की मौजूदगी में, इन मीडिया के अफराद के जरिए से, खुद अपने शहर के अफराद जो हमारे दूसरे मजाहिब के अफराद हैं, और अपनी हुकूमत तक ये बात मैं पहुंचाना चाहूंगा कि देखिए हमारे मुल्क में ऐसे अफराद के लिए कि जो दूसरे मजाहिब के ऊपर दूसरे मजाहिब के सिलसिले में ऐसे शब्द इस्तेमाल करते हैं जो जिसकी वजह से उनको उनके दिलों को ठेस पहुंचती है, उनके मजहब की तहमीन करके उसके लिए बाकायदा कायदा कानून मौजूद है हमारे वो कानून में। लिहाजा हम कानून अपने हाथ में नहीं लेना चाहते हैं, हम ये नहीं कहते कि हम जाके सजा देंगे, हम तो अपनी हुकूमत से मुतालिबा करते हैं कि जब हमारा आईन खुद इसकी इजाजत देता है, हमारा मुल्क इसकी इजाजत देता है, हमारे कानून में खुद मौजूद है कि कोई भी किसी दूसरे धर्म की तौहीन नहीं करेगा, कोई दूसरे धर्म के लिए ऐसी बात नहीं कहेगा कि जिससे दूसरे धर्म वालों को ठेस पहुंचे, तकलीफ पहुंचे, इख्तलाफ की सूरत पैदा हो, आपस में भेदभाव बढ़े, लिहाजा उसके लिए कानून मौजूद है। लिहाजा मैं मुतालबा करता हूँ आज इस मकाम के ऊपर, और इसी वजह से जमा हुआ हूँ कि ये मलऊन जो मुसलसल हमारे मजहब और हमारे दीन को निशाना बनाए हुए है, लिहाजा इसको और जो भी कुव्वतें और ताकतें इसके पीछे हैं इनको गिरफ्तार किया जाए, अरेस्ट किया जाए, इनका पता लगाया जाए, इनको जेल में सलाखों के नीचे पहुंचाए पीछे पहुंचाया जाए, ताकि इसके जरिए से आइंदा कभी किसी की हिम्मत न पड़े कि वह आइंदा किसी के धर्म या किसी के मजहब या किसी के मजहब और धर्म वालों के दिलों को ठेस पहुंचाए, और आपस में क्योंकि हमारा जो मुल्क है, हमारे मुल्क की खूबी ही यही, हमारे देश की खूबी ही यही है, हमारा देश एक गुलदस्ते की मानंद है, क्या कहना, हमारा देश एक गुलदस्ते की तरीके से है, गुलदस्ता
किसे कहते हैं? गुलदस्ते की खासियत ये होती है, गुलदस्ता गुलदान एक होता है, फूल अलग अलग तरीके के होते हैं, इसको कहते हैं गुलदस्ता। कि जहां गुलदान एक होता है लेकिन गुलदस्ते में जो गुलदस्ता इस गुलदान में सजाया जाता है उसमें फूल अलग अलग तरीके के होते हैं। हमारे देश की खासियत ही यही है कि हमारे यहाँ हकीकत में ये जितने भी समाज है, जितने भी मजाहिब है, जितने भी धर्म है, जितने भी फिरके हैं, जितने भी रंग नस्ल के अफराद है, ये सब एक गुलदस्ते की तरीके से है। हकीकत में इसमें हकीकत में अगर आप बाग या चमन में जाइए तो गुलदस्ता ये जो बाग और चमन में जो अलग अलग तरीके के अलग अलग रंग के फूल लगाए जाते हैं, किसमें लगाए जाते हैं? ताकि आंखों को भाए। एक ही तरीके के फूल एक बाग में नहीं लगते हैं बल्कि अलग अलग तरीके के फूल लगाए जाते हैं ताकि आंखों को अच्छा लगे। बाग में जाने का दिल चाहे, बाग में बैठने का दिल चाहे, पार्क में बैठने का दिल चाहे, लगा कहीं ऊपर कोई फूल लगता है, कहीं ऊपर कोई फूल लगता है, कहीं ऊपर कोई फूल लगता है, और ये पार्क और ये बाग उसी वक्त अच्छा लगता है जब मुख्तलिफ किस्म के फूल एक साथ हों। बस अजीजो, ये हमारा मुल्क भी हकीकत में उसी वक्त तक अच्छा है कि जब तक इस मुल्क में जिस तरीके से अब तक माशा अल्लाह जिस तरीके से मेल मोहब्बत भाईचारा एक दूसरे का साथ एक दूसरे का सहकार एक दूसरे के दुख दर्द में एक दूसरे के खुशी और गम में शरीक होना जिस तरीके से अब तक रहते रहे हैं इसी तरीके से आइंदा भी हम इसी मुल्क में इसी सरजमीन के ऊपर रहते रहे। यही इस सरजमीन की खसूसियत है, यही इस सरजमीन की खासियत है। हकीकत में मजहब नहीं सिखाता आपस में मेल रखना, हिंदी है हम वतन है ये दोस्ता हमारा, लिहाजा मजहब तथंग नहीं सिखाता है इससे भेदभाव करो, ये इस रंग का है, ये इस नस्ल का है, ये मजहब का है, ये धर्म का है, ये है, ये वो है। नहीं, हकीकत में जो धर्म होगा, जो धर्म वाला होगा, जो मजहब वाला होगा, वो कभी भी दूसरे मजहब वाले से नफरत नहीं करेगा। जो भी मजहब वाला होगा, जो भी धर्म वाला होगा, वो कभी भी दूसरे धर्म वाले से, दूसरे मजहब वाले से ना तो नफरत करेगा, ना उस मजहब और धर्म के सिलसिले में अपमानजनक शब्द अपनी जबान को पर लाएगा। इसलिए जानता है कि मजहब के लिए कुछ उसूल, कुछ कायदे, कुछ कानून होते हैं। बस मैं इससे ज्यादा आपको सहमत नहीं देना चाहता हूँ, आपको भी इसके बाद अपने अपने काम को बचाना है। बस मेरी गुजारिश है अपने मीडिया के अफराद से, दोस्तों से, ये आज का जो पैगाम है इसे आप हमारी हुकूमत तक और खुद हमारे जो शहर में और शहर के अलावा हमारे जो देशवासी हैं उन तक अच्छे ढंग से पहुँचाइए ताकि आइंदा कभी किसी भी किस्म के अफराद की आइंदा हिम्मत और जुरत ना हो कि वो किसी भी धर्म में, इस्लाम की बात नहीं करता हूँ, शिया धर्म की बात नहीं करता हूँ, किसी भी मजहब और किसी भी फिर के सिलसिले में ऐसे शब्द जबान को पर ना लाएं। और मेरी गुजारिश है खुद एक मरतबा अपनी हुकूमत से, अपने मुल्क की हुकूमत से कि वो हम लोग जमा हुए हैं और हमारा प्रदर्शन उस वक्त तक, जैसा कि सलीम भाई ने कहा, मैंने भी तस्करा किया कि आज खाली खत्म हो जाने वाला नहीं, हमारा प्रदर्शन उस वक्त तक चलता रहेगा जब तक इसको करारे वाकई सजा न मिल जाए। बस उस परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ है, बार इलाह तुझे वास्ता मोहम्मद वाले मोहम्मद अलैहिस्सलाम का, जो हमारे मुल्क का प्यार है, जो मोहब्बत है, जो भाईचारा है, बाबू इसको और मजबूत फरमा, हमारी ताकत है, हमारे देश को तोड़ना चाहती है और इस देशवासियों में इख्तलाफ और फसाद पैदा करना चाहती है, उन सब का खात्मा फरमा। वतकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। नारे तकबीर अल्लाहु अकबर, नारे रिसालत या रसूल अल्लाह, नारे हैदरी या लब्बैक या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक या रसूल अल्लाह। અહીંયા મીટિંગ થઈ પહેલાં અમુક ભાઈઓ મારી પાસે આવ્યા હતા કે ભાઈ આપણે એફઆઈઆર પડાવવી છે, તો જ્યાં સુધી જમાત તરફથી કોઈ વાત ના હોય ત્યાં સુધી કોઈ પડાવવા જતા નહીં, કારણ કે એફઆઈઆર ઓલરેડી ગુજરાતમાંથી 23 તો ફાટી ચૂકી છે અને બાકી હિન્દુસ્તાનમાંથી ફાટી રહી છે। બીજું
કોઈ રેલીનું આયોજન આપણે કરવાનું અત્યારે થતું નથી. એટલે કોઈ વાત કરે કે રેલી કાઢવાની છે, નથી કાઢવાની, નથી કાઢવાની. આપણે આપણા ભાવનગરનો માહોલ ખરાબ ન થાય એની પૂરી તકેદારી રાખવાની છે. આપણે જેટલું તાત્પુર આપણે કરવાનું છે. બીજું, હમણાં હમણાં તે મારા વોટ્સએપ પર મેસેજ આવી ગયો છે જાવેદ સ્ટ્રોંગ ઇન્ડિયા ફેડરેશન વાઇસ પ્રેસિડેન્ટનો, કે આપણે હાઈકોર્ટના વકીલોની એક ટીમ બની ગઈ છે અને એના માટેનું કામકાજ ચાલુ કરી દે છે. અને યુપીના સીએમનો રિટાયર લેવાઈ ગયો છે, માંગ્યો છે આપણે. અને આપણા અગ્ર મિનિસ્ટર અમિતભાઈ શાહનો પણ આપણે ટાઈમ માંગ્યો છે. ઇન્શાલ્લાહ આપણને ટાઈમ મળશે. આપણે રજૂઆત ત્યાં આપણે હાઈ લેવલમાં કરશું. એટલે અહીંયા આપણે ફોર્મમાં રહે સમર્થ મુસ્લિમ સમાજ પ્રેસ કોન્ફરન્સ કરશું અને ત્યારબાદ કલેક્ટર સાહેબ પાસે આપણે 5-7 જણા જઈ અને આપણે આવેદન કરો. આપણું કામ શાંતિથી કરવાનું છે. કોઈ જગ્યા પર ઉગ્ર વાતાવરણ ન થાય, કોઈ જગ્યા પર ઉગ્ર ઉગ્ર ન થાય, એટલે કોઈ એવું વાત કરે એવી સમર્થતા નહીં. થેન્ક યુ. યુપીના સીએમ નો પણ અમે ટાઈમ લેવાની કોશિશ કરીએ છીએ, કારણ કે આ લખનૌ થી આ વસ્તુ પ્રસારિત થઈ છે. એટલે અમારી હરમુમકિન કોશિશ છે, જ્યાં સુધી એને સજા નહીં મળે, જ્યાં સુધી એની ધરપકડ નહીં થાય, ત્યાં સુધી અમે શાંતિપ્રિય અમે અમારું કામ ચાલુ રાખશું. અમે કોઈ જગ્યા પર કોઈ વાતાવરણ ખરાબ થાય અને કાયદોની વ્યવસ્થામાં કંઈ ગડબડ ઊભી થાય એવું કોઈ અમે કામ નહીં કરીએ. અમે સોમવારે લગભગ ભાવનગરના સમસ્ત મુસ્લિમ સમાજો ભેગા થઈ એક પ્રેસ કોન્ફરન્સ કરશું અને ત્યારબાદ અમે લોકો કલેક્ટર સાહેબને પણ આવેદનપત્ર આપવા જશું. હા, આમાં અત્યારે અમારી પાસે જે રિપોર્ટ આવ્યો મુજબ ખાલી ગુજરાતમાંથી 23 થઈ છે, બાકી સાંગલી, પુણે, બેંગ્લોર, બોમ્બે આ બધી જગ્યા પર એફઆઈઆર દાખલ થઈ ગઈ છે અને ખૂબ સારી રીતે અત્યારે એનું ઓલું થઈ રહ્યું છે. પ્લસ અત્યારે બોમ્બેની અંદર એક વકીલની ટીમ ઊભી થઈ છે કે જે એમ કહે છે કે ભાઈ આ જે કાંઈ થયું છે એ ખોટું થયું છે, એટલે એના માટે તે વકીલ પોતાની પૂરા રીતે કામ કરી રહી છે કે જેથી કરીને અમારે હાઈકોર્ટમાં જવું પડે કે સુપ્રીમ સુધી જવાની અમારી તૈયારી છે, કારણ કે આ વસ્તુ એવી છે કે જે અમે બરદાસ્ત કરી શકીએ એવી કોઈ પરિસ્થિતિમાં નથી. ભાવનગરમાંથી એફઆઈઆર દાખલ થશે કે ભાવનગરમાંથી એફઆઈઆર અત્યારે અમે એટલા માટે દાખલ નથી હજી કરી, કારણ કે અમે જોવા માગીએ છીએ ઉપરથી જ આપણું કામ સારી રીતે થતું હોય તો એફઆઈઆર તો ફાડીને કાંઈ ઓલું નથી આમાં કાંઈ કે એફઆઈઆર ફડાવી જોઈએ. એફઆઈઆર 23 ફાટી ચૂકી છે અને ગમે ત્યારે જરૂર પડશે તો અમે એફઆઈઆર બી ફડાવશું. અમારી એફઆઈઆર નહીં ઉલી થાય તો અમે કોર્ટથી બી એફઆઈઆર ફડાવશું. એફઆઈઆર ફાડવાની પાકી વાત છે, પણ અત્યારે જરૂર દેખાતી નથી, જરૂર દેખાશે 2-3 દિવસમાં તો એ બી ઇન્શાલ્લાહ અમે કામ કરશું. પણ આ મીડિયાવાળાને મારી એક રિક્વેસ્ટ છે કે અમારો આ પૂરેપૂરો સંદેશો સારી રીતે પહોંચાડી દેજો.